रहमत आलम का मुबारक फरमान है हर इज्जत नफ्स और अजमत इंसान है रूह की सफाई हो या माहौल की सुथराई रूह की सफाई हो या माहौल की सुथराई दरअसल सफाई नस्फ ईमान है कहते हैं जान है तो जहान है एक अच्छी सेहत बहुत कीमती चीज़ है बहुत बड़ी नेमत है उसको ठीक रखने के लिए हमें अपनी खुराक रखनी चाहिए और कुछ वक़्त अपनी जिस्मानी कसरत में भी गुजारना चाहिए कोई भी खुराक हो चाहे वो कितनी ही प्योर कितनी ही खालिस वो कितनी ही अफादस से भरपूर क्यों ना हो लेकिन अगर वो साफ नहीं तो हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह ही नुकसानदेह है हम तो कभी कभार जाने अनजाने में खुद ही अपनी खुराक को गंदा करने का बायस बन जाते हैं जैसे कि हमारे गंदे हाथ और बड़े हुए और गंदे नाखून क्योंकि बड़े हुए और गंदे नाखून जरासीम का मस्कन बन जाते हैं और ये आम आंख से ना नजर आने वाले जरासीम बहुत सारी बीमारियों को जन्म देते हैं मैं मरत साइंस की दुनिया में खुश आमदीद हम यहाँ इस्लामी तलिम और साइंसी इल्म के महंगी तलाश करते हैं आज का हमारा नाखून की सफाई है आइए सबसे पहले इस्लामी तलीमत में नाखन को साफ करना और नाखन को तराशने की अहमियत को समझते हैं जैसे कि हदीफ़ पाक में नबी पाक सल्ला वसलम ने फरमाया अनस बिन मालिक रजील से रिवायत है कि आप सल्हुस ने फरमाया कि हमारे लिए मूछों को कम करना नाखून तराशना बगल के बाल उखेड़ने और जेर नाफ बाल मोड़ने के लिए एक वक्त मुकर कर दिया गया है कि हम इनको चालीस दिन से ज्यादा ना छोड़ें सही मुस्लिम हदीस नंबर 599। इसी के साथ एक और हदीस पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है सही बुखारी में हदीस नंबर फाइव एट एट नाइन में नबी पाक सल्हुस वसलम ने पांच चीजों के बारे में तलकिन फरमाया खतना कराना जेरनाफ बाल मूडना बगल के बाल नोचना नाखून तराशना और मूछ को कम करना ये पैदाइशी सुनतों में से भी है हदीस का मफूम। हदीस से हमें एक सबक मिलता है जिसका मफहम कुछ यूं है कि हमारे जिसम में पाँच ऐसी चीजें हैं जिनका एक खास टाइम तक काटना बहुत ज़रूरी है जैसे मूछे कटवाने का हुक्म कि मूछों को कुतरना चाहिए क्योंकि जब मूछों के बाल लंबे हो जाते हैं तो फिर और कोई भी खाना खाते और पानी पीते वक्त डिस्टर्बेंस पैदा होती है इसी तरह बगल के बाल उखेड़ने चाहिए उखेड़ने का हुक्म है अगर ये भी ज़रूरत से ज़्यादा लंबे हो जाएं तो पसीना और बदबू का बायस बनते हैं जिससे आदमी खुद ही उलझन में रहता है सेम इसी तरह नफ बालों का भी एक ख़ास टाइम पीरियड है और एक ख़ास वक़्त तक हर हाल में काटना ज़रूरी हो जाता है और इसके अलावा खतना कराना हमारी मुस्लिम कम्युनिटी में एक ख़ास हुक्म है जिसके बारे में इन फ्यूचर एक तफसीली वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड करवाएंगे और इसके साथ साथ आखिर में नाखून काटने और तराशने का भी हुक्म है कि अगर ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ जाएँ तो ऑटोमेटिक इसमें मैल की शक्ल में गंदगी जमा हो जाती है जो कि मुख्तिक बीमारी का सबब बनते हैं तो इसलिए इस्लामी तलीमत का ये हुक्म आम है इन चीज़ों का खास ख्याल रखना ताकि कोई भी परेशानी का सामना ना करना पड़े आइए अब हम साइंसी पॉइंट ऑफ व्यू से इसकी अहमियत को समझते हैं गंदे और बड़े हुए नाखून हमारे जिसमानी सेहत और जहनी सेहत के ऊपर मनफी असर मुरतब कर सकते हैं और कुछ पॉइंट्स आपके साथ शेयर करते हैं जैसे कि बैक्टीरिया में इजाफा हमारे नाखून बैक्टीरिया और जरासिम को पनाह दे सकते हैं ख़ास तौर पर अगर वह सही तरीके से साफ नहीं हो गंदे नाखून जरासीम और बैक्टीरिया के अजाफे का बायस बनते हैं जो कि बहुत सारी डिफरेंट बीमारियों का सबब बन सकते हैं जिल्द की जलन गंदे और बड़े हुए नाखून जल्द के रास्ते में आने पर यह जल्द की सोजिश और दर्द का बायस बन सकते हैं इसकी वजह यह है कि ये जल्द को खोज सकते हैं और जख्मी भी कर सकते हैं जिसकी वजह से जिसम के ऊपर जल्द के ऊपर लाली सोजिश और दर्द हो सकता है फंगल इन्फेक्शन फंगल इन्फेक्शन हमेशा गंदे और बड़े हुए नाखूनों और जल्द के दरमियान मौजूद जगह पर हो सकती है नफसियाती असर गंदे और बड़े हुए नाखून भी हम पर नफ्सिया असर डाल सकते हैं वो हमें खुद को शर्मिंदा और गैर आरामदेह महसूस करा सकते हैं जिससे हमारी जहनी सेहत और माशी मामला भी मुतासर हो सकता है अब हम साइंस के नजरिए से नाखून को काटने की अहमियत को समझते हैं नाखूनों की सेहत को बेहतर बनाना अगर हम बाकायदगी से नाखून को काटें और तराशें तो इस तरह से हम इनकी सेहत को बेहतर बना सकते हैं इनकी नशो नुमा बेहतर हो सकती है जब नाखून लंबे हो जाते हैं और फिर आसानी से टूट भी जाते हैं खुद ब खुद नाखून टूट जाने से कई मुश्किल का सामना होता है जैसे कि बेतरतीब तरह से वो नजर आते हैं और नोकदार भी हो जाते हैं जिससे हम कोई भी जल्द या कोई भी चीज़ को छूने या पकड़ने की कोशिश करें तो वो डिस्टर्ब हो जाती है तो इसलिए हमें चाहिए कि नाखनों को अच्छे तरीके से काटें और उसके बाद अच्छे तरीके से तराशें ताकि हमारे नाखून मजीद मजबूत हो जाएं चोट के खतरे को कम करना हमारे गंदे और लंबे नाखून चोट के खतरे को बढ़ा सकते हैं खास तौर पर अगर इनकी मुनासब देखभाल ना की जाए अपने नाखनों को बाकायदगी से काटने से हम हादसा के तौर पर खुद को और दूसरों को नोचने के खतरा को कम कर सकते हैं हाथ की सफाई को बेहतर बनाना इसलिए नाखून का काटना हाथ की सफाई का एक आम हिस्सा है अपने नाखूनों को छोटा और साफ रखने से बैक्टीरिया और जरासम की मिकदार को कम किया जा सकता है काइंडली हमारे इस वीडियो को लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए इसमें आपको लगता है अगर कि किसी भी चीज का डिसन किया जा सकता है तो काइंडली हमें अपने कमेंट्स के जरिए हमारे रहनमाई फरमाएं और हम इसी तरह ही आपके लिए नए नए वीडियो लाते रहेंगे अब तक के लिए अपना और अपने इस चैनल का ख्याल रखिए असल